बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे ये साइकिल है। इंशाल्लाह इसको हम तैयार करेंगे। ये देख, इस साइकिल को पूरा इसमें ये जो है ना, ये जिसमें ये सेंटर एक्सल है, सेंटर एक्सल की जगह हमने बैरिंग फिट किया है दोनों साइड से। तो बाकी भी कुछ अल्ट्रेशन और काम करने हैं इसमें। तो फ़िलहाल तो इसको क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद इंशाल्लाह तो दोस्तों, क्लीनिंग का काम तो मुकम्मल हुआ। ग्राइंडर से हमने पेंट का सारा उड़ा दिया इसका। ये प्लेट वेल्ड करेंगे ताकि थोड़ा लंबा हो जाए। ये साइकिल का जो फ्रेम है ये 24 साइज़ का है, और टायर हमारे पास जो रिम है वो 26 साइज़ का है। तो इस वजह से इसको रिम के साइज़ को थोड़ा बढ़ाते हैं ताकि टायर इसमें अच्छी तरह से फिट आए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने देख लिया, हमने इसको थोड़ा लंबा किया ताकि 26 का रिम 24 के फ्रेम में आ जाए। ये देखो, इसको बढ़ा दिया वेल्डिंग करके, और ये इस तरह पीछे वाले, ये देखो हमने नए तरीके से इसको फिल्ट्रेशन करके वेल्डिंग से बढ़ा दिया। दोस्तों, फ्रेम को हमने एक पैंट तो मार दिया, नेक्स्ट पैंट इसको मारेंगे इंशाल्लाह बाद में। और दोस्तों, ये साइकिल तैयार हो गया, ये देख रहा है। ये हमने बड़ी मेहनत से तैयार किया, इसमें सारा ऑपरेशन किया, सब कुछ जो है ना ऑपरेशन करके। बस, अगर ये आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई नई वीडियोस आपके पास आती रहे। तो या